सो गाइस, आप लोग के लिए बहुत बेहतरीन प्रोडक्ट आ चुका है। ये देखिए, ये जो है सोलर से चलने वाले कार परफ्यूम फ्रेगरेंस को स्प्रेड करने वाली मशीन से। ये आपका फाइटर जेट है, इस पे जो है ऊपर सोलर प्लेट लगी हुई है और ये आपका विंड मिल है। इसमें ये बॉटल में है आपका लिक्विड, देख पा रहे होंगे आप। और इसमें जो है ये लिक्विड यहाँ पे डलता है, यहाँ पे रुई है यहाँ पे, और ये स्प्रेड करते हैं, ये घूम रहे हैं। अगर मैं इनको यहाँ लाइट से हटा दूँ तो ये देखिए ये रुक जाएंगे। ये आपका रुक गया और इसको वापस लाइट में हम डालते हैं, ये चल चुका है। ये लाइट हमारी लगी हुई है